जल्दी। हाँ? ये स्किल तो लाजवाब है। मैं उन लोगों से बहस नहीं कर सकता। उन लोगों को तो अंदाजा भी नहीं है कि ऑनलाइन शॉपिंग चीज क्या है। ये स्किल तो सच में कमाल है। जब तक मेरे पास पैसे हैं मैं भूखा नहीं रहूंगा, और इस स्किल की मदद से मैं और पैसे कमा भी तो सकता हूँ। अगर ऐसा है तो मुझे जितनी जल्दी हो सके इस देश से बाहर जाना होगा। इस देश के बाहरी इलाके में केल्स नाम का एक गांव है। शुक्रिया। केल्स जाने वाली गाड़ी निकल रही है, जल्दी आ जाइए, मैं भी आ सकता जल्दी। हूँ? तुम्हारी किस्मत तो बहुत अच्छी है, हमारे पास एक ही जगह बची है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप एक व्यापारी हैं ना? तो आप केल्स में क्या बेचने जा रहे हैं?